subscribe to my channel and also press this bell icon. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव। स्वागत है सभी का अपने ब्लॉग चैनल राजा हिंदुस्तानी में। फ्रेंड, मुझे सर्दी हो गई, इसी कारण मेरी वॉइस क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आ रही है। आज हम लोग जा रहे हैं तोपचांची झील। यहाँ पर प्रकृति का बेहद खूबसूरत नज़ारा है, तो चलिए आज देखते हैं आगे का सीन। दोस्तों, इस वेरियर के पास 20 रुपये का टिकट लगेगा और आपका आधार कार्ड का डिटेल्स दिया जाएगा यहाँ पर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, साइड साइड में पेड़ों का कितना अच्छा नज़ारा है। यार देखिए दोस्तों, फाइनली हम लोग आ गए हैं झील के पास। वाह, देखिए फ्रेंड्स, कितना अद्भुत दृश्य है। पहाड़ों के बीचों बीच में पानी का दृश्य बहुत खूबसूरत नज़ारा है फ्रेंड्स। आप लोग भी यहाँ जरूर आए फ्रेंड। मैं आप लोग से ही बोलना चाहूँगा, बहुत ही अच्छा बेहद खूबसूरत नज़ारा यहाँ का है, बहुत बढ़िया। देखिए फ्रेंड्स, ऊपर में एक मंदिर भी है, हम वहाँ जाएंगे, लेकिन उससे पहले झील का पूरा राउंड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं वहाँ जाऊँगा। सब जो देख रहे हैं रेड जो बैठने के लिए बना हुआ है, ये अभी रिसेंट में बना है। पहले ये सब नहीं था, पहले यहाँ पर बहुत जंगल था।
तो देख सकते हैं ऊपर में एक मंदिर है, ऊपर हम लोग मंदिर पे जा रहे हैं। हम लोग मंदिर को ऊपर चढ़ रहे हैं, यहाँ पर मंदिर है सामने में, हम लोग मंदिर हम लोग जा रहे हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग की दोस्तों, यही वो मंदिर जिससे आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा मंदिर है यहाँ पर बनाया गया है, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। यही मंदिर है, पंचमुखी बजरंगबली का मंदिर है दोस्तों। यहाँ पे अभी इनकम्प्लीट है, कंप्लीट अभी हुआ नहीं है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। कितना बेहद नज़ारा है मंदिर का पास से देखने को। सोचते कि वहाँ पे मेरा बाइक लगा हुआ है, जैसे आप लोग देख सकते हैं, वो मेरा बाइक है। देखिए कितना अच्छा का बेहद खूबसूरत नज़ारा यहाँ का देखने का मिला, कितना देखिए। दोस्तों अब हमें भूख लग गई है, मैं चला खाने के लिए। आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो में लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्द मिलते हैं आप लोगों से अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।